तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो अभी फ़िलहाल बज रहे सुबह के 11:27, मतलब यार ऑलमोस्ट दिन हो चुका है। तो यार मैं सो के जस्ट अभी उठा था। सो के उठ के मैंने खाना वाना खाया और सीधा आ गया यार ऊपर ब्लॉग अपलोड करने के लिए। एडिट वेडिट सब कर दिया था, लेकिन पर पता चला कि सारा ब्लॉग एक्सपोर्ट ही नहीं हुआ है। आज तो ब्लॉग एक्सपोर्ट नहीं हुआ, तो अब एक्सपोर्ट हो रहा है, यूट्यूब पे एक्सपोर्ट होगा, फिर जाके कहीं अपलोड होगा। ब्लॉग यार लेट ही आते हैं, मेरे को पता है। पहले शेड्यूल पे लगा देता, लेकिन पर अब शेड्यूल पे नहीं लगा रहा मैं। टाइम लगता है शेड्यूल। एक बात है ना कि अंदर वाईफाई नहीं है। जब यार वो लग जाएगा ना, क्या ना है, जब मैं पीसी ले लूँगा कोई बढ़िया सा, तो उसके लिए वाईफाई की ज़रूरत पड़ेगी। तो वाईफाई लग जाएगा, फिर अपना सारा काम ख़त्म हो जाएगा, फिर अंदर ही सब कुछ हो जाएगा। वो अपलोड पे भी लग जाएगी, सब कुछ बेस्ट हो जाएगा हमारा है। तो चलो यार, अभी तो फ़िलहाल जो है वो वीडियो एक्सपोर्ट करते हैं और ब्लॉग अपलोड करते हैं। मेन काम तो यही है अभी, फिर आपको अपडेट करते हैं। अभी कहीं तक नहीं पहुँचा। कब तक हो जाएगा? वही साल भर ही लग जाएगा, 1 साल लगेगा। ये गलत बात है यार। मेरे को मेरी रसोई वापसी चाहिए। रसोई में तो खाना बनाएगा क्या? हाँ, तो गाइस ये हैं हमारे भैया, है ना? आप ठेकेदार हो? अरे यार, यूट्यूब को आप लाइव हो, दिखाइए। ये देखो, आप यूट्यूब पे लाइव हो। और अंदर काम कहाँ तक पहुँचा? ये चल रहा है लड़का, बोल बताओ। तो ये देखो गाइस, ये कमरा है जो इन्होंने बनाया है, देख सकते हो। आपने बनाया ना ये? और अपनी तरफ से इन्होंने फुल बढ़िया बनाया है। और बाकी यहाँ काम चल रहा है, लेबर वो खाना बना रहा है। हाँ, हटो। यार लाइट चल रहा है, देखो। और यहाँ पे काम चल रहा है अभी। इधर काम चल रहा है, लड़का पानी दे रहा है, वहाँ मसाले। हाँ, इनसे काम कराओ। इनका कॉन्टैक्ट नंबर क्या है? वही है 58 में। हाँ, पता ही नहीं। चलो, हम दे देंगे कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में। या जो ठेकेदार है ना, ठेकेदार है, मतलब कि ये काम बढ़िया करते हैं। ठेके में मैं सारा काम करता हूँ। हाँ, ये सारे काम करते हैं, दिहाड़ी पे मिस्त्री सब है। इनका अपना एक ग्रुप है। और ये कमरा इन्होंने रेनोवेट किया है, रसोई भी रेनोवेट हो रही है। बेस्ट ही करते हैं, हमारी जान पहचान काफ़ी अच्छी है। सुनो, अगर मेरी तरफ से कोई फ़ोन करेगा आपको, तो आप उसको डिस्काउंट दोगे ना? पूरा डिस्काउंट देंगे अच्छे से। तो जाओ, अगर आपको कुछ रेनोवेशन कराना है, दिवाली का सीज़न चल रहा है, करवाओ रेनोवेशन, दबा के कराओ। और इनको भी बता दो कि कौन सी है गौरव आर्मी। मेरी आर्मी कोई नहीं है, आएंगे आ जाएंगे। तो चलो ठीक है, मिलते हैं हम आपको। मेरे फ़ोन में बैटरी नहीं है, ब्लॉग कम बनेगा। टाइम हो रहा है 3:30 और मेरे को मम्मी बुला रही है नीचे। मैं बाहर नहीं बैठा, मैं ऊपर आ गया। आज फ़ोन चलाने के लिए नेट ख़त्म करना है, तो चल रहे हैं नीचे। और मम्मी से पूछते, मम्मी के मम्मी क्या कह रहे थे? मम्मी क्या कह रहे हो? क्या कर रहा तू ऊपर? फ़ोन चला रहा हूँ। समोसे लेके आने हैं। कितने? क्या टाइम हो रहा है? अभी 3 से ऊपर ही हो रहा है। कितने? 4। कौन आ रहा है? अरे कोई आ नहीं, मिस्त्री को देने। मिस्त्री कितने हैं? 3। और एक मेरा। तूने खा लिया तो एक किस? तो एक किसका? हाँ, एक मेरा। कब? अभी नहीं लेके आऊँ फिर? थोड़ी देर में दूंगी। मैं भी खाऊंगा। हाँ, मैं भी खाऊंगा। मैं भी मेरे खाऊंगा। पास आ जाइए तू। है मैं वैसे भी 3 बजे मैं आपके पास आऊँ? 3 तो बज ही रहे हैं, कमीना भी। तो फिर कैसे लेकर आने हैं समोसे? क्या कह रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरी। हाँ हाँ मैं तेरे को फोन करूँगी, ठीक है? हाँ। बढ़ रहे होंगे तो मैं तेरे को फोन कर दूँगी, ठीक है? अच्छा जा। ठीक है। मम्मी को मंगाने हैं समोसे और फ़ोन करेंगे मम्मी। क्या उसका नाम था? क्या था, तू बता, तू सोच। भूल गया। क्यों भूल गया? होठ पे क्या लगा के आया तू? भूल गया।
क्या लगाया? वैसलीन। वैसलीन। तो बोल गाइस मैं आज होठ पे वैसलीन लगा के आया हूँ। तो गाइस मैं होठ पे वैसलीन लगा के आया हूँ। किस काम आती है वो? होठ जब सूखता है तो बस आपको देखने को मिलेगा मोटो ब्लॉग, क्योंकि मैं जा रहा हूँ अभी पापा की रोटी देने के लिए। मैं सिर्फ जस्ट मास्क लेने आया हूँ अपना एक शर्पी अपना ये रहा मास्क मिल चुका है। जा रहे हैं आज आपको थोड़ा सा मोटो ब्लॉग दिखाते हैं। तो मम्मी जान दो, मैं भी जा रहा हूँ मोहित के साथ। अरे मैं बाहर आया हुआ है। तो चलो यार चलते हैं, आज आपको मोटो ब्लॉग दिखाते हैं। चलो What are we doing? Where are we now? What is the reason why we knock each other down? Why are you lonely? What do you need? What will it take to make us fly right off the ground? Just like dust in the air, throw our worries away. We don't need them. No, we don't need them. Come on me, feel the rush. Let's get close and share love. Take my hand, it's yours to hold. Come together, don't let go. Light the sky, burn it up. We are young and beautiful. Take my hand, it's yours to hold. Come together, don't let go. Come together, everyone, everywhere now. Come together on the floor, on the playground. Catch the rhythm now, turn the music loud. Come together like oh oh oh. Come together, everyone, everywhere now. Come together on the floor, on the playground. Catch the rhythm now, turn the music loud. Come together like oh oh oh. Just a believer, lost in the crowd. But all that matters are the ones that we surround. Touching the ceiling, right here and now. Somehow I feel that we are floating off the ground. Just like dust in the air, throw our worries away. We don't need them. No, we don't need them. Come on me, feel the rush. Let's get close and share love. Take my hand, it's yours to hold. Come together, don't let go. Light the sky, burn it up. We are young and beautiful. Take my hand. अभी फिलहाल बज रहे रात के 10:47। मैं पापा की रोटी देकर आ चुका हूँ हॉस्पिटल से। जस्ट अभी नहीं, मेरे को आधा पौन घंटा हो चुका है। तो आज का व्लॉग सिर्फ इतना ही। आई होप कि आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना। मिलते गए जल्दी ही नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मार दे यार हाथ प्लीज़, एंड ही तो करना है। रोकन तो दे।